नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मोटोक्रॉस एसपी में। आज हम लोग इस वीडियो पर बात करेंगे हीरो एक्सट्रीम 160R के बारे में, जो कि 160 सीसी में मार्केट में अभी तक न्यू लॉन्च हुआ है 160 सीसी इंजन के साथ। जो कि बाइक दिखने में बहुत ही अच्छा बाइक है, जो कि डिज़ाइन में आप देख सकते हैं, जो कि डायमंड फ्रेम के साथ आता है। चेसिस में आप देख सकते हैं डायमंड फ्रेम में आपको मिल जाता है, जो कि फ्रंट लुक में भी बहुत ही बेहतरीन बाइक है। जो कि इसका कॉम्पिटिटर होने वाला है टीवीएस अपाची RTR 164 भी और बजाज पल्सर NS 160, जो कि 160 सीसी में आता है। और ये बाइक आपको मार्च तक आपको मिल जाएगा। चलिए हम लोग जान लेते हैं इसका इंजन की तरफ। जो कि इसका इंजन होने वाला है 160 सीसी के साथ, जो कि सिंगल सिलेंडर एयर कूल इंजन होने वाला है। जो कि इसका पावर होने वाला है 15 bhp का 8500 RPM पर, और इसका टॉर्क होगा 14 Nm का 6500 RPM पर। इसमें आपको 5 गियर आपको मिल जाता है, जो कि 5 स्पीड गियर बॉक्स के साथ आता है। और इसका पिकअप भी बहुत ही अच्छा है, क्विकेस्ट है बाइक है, जो कि स्पीड में भी बहुत ही अच्छा बाइक है। जो कि 0 to 60 km/h का 4.7 सेकेंड में आपको पकड़ लेगा, जो कि बहुत ही अच्छा बाइक है, जो कि आप दिखने में बहुत ही अच्छा है। और बैक में भी आप देख सकते हैं, बैक में जो कि LED टेल लैंप आपको मिल जाता है। और टायर में भी बहुत ही अच्छा टायर है, जो कि 17 इंच का टायर है। और इसका हेडलैम्प आपको LED हेडलैम्प आपको मिल जाता है, जो कि आप DRL में आप देख सकते हैं, जो कि दोनों साइड में DRL बहुत ही अच्छा लग रहा है। जो कि इसका मेरे को बहुत ही अच्छा लगा इसका LED हेडलाइट, जो कि हेडलैम्प इसका बहुत ही अच्छा हेडलैम्प है, जो कि एग्रेसिव बहुत ही स्पोर्टी लुक में आता है इसका हेडलाइट। और इसमें आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में भी बहुत ही अच्छा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, जो कि आप देख सकते हैं। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के नीचे जो कि हीरो का एक तो लोगो आपको मिल जाता है, जो कि HD में 3D में। जो कि इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी बहुत ही बेहतरीन इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जो कि फुल्ली डिजिटल आता है, जो कि दिखने में बहुत ही अच्छा है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। जो कि ABS भी आपको शो करेगा, और इसमें आपको गियर इंडिकेटर भी आपको मिल जाता है, जो कि बहुत ही अच्छा बाइक है 160 सीसी में। जो कि हम लोग को बहुत चीज़ इसमें आपको मिल जाता है, जो कि अदर बाइक में आपको नहीं मिलता है, जो कि इसमें आपको बहुत कुछ मिल जाता है। और इसमें आपको सिंगल चेन ABS के साथ आता है, जो कि पेडल डिस्क ब्रेक के साथ, जो कि विथ ABS के साथ, जो कि डुअल ABS के साथ भी आता है और सिंगल ABS के साथ भी आता है। आप जो मर्जी आप ले सकते हैं। और इसमें आपको डुअल टर्न ब्लैक एंड वाइट कलर के साथ अभी लॉन्च हुआ है, जो कि अभी तक जो कि ई बाइक में दो ही कलर ही लॉन्च हुआ है, जो कि ब्लैक एंड वाइट और रेड एंड ब्लैक, जो कि दो कलर में अभी तक लॉन्च हुआ अभी। और कोई भी कलर इसमें आपको नहीं मिलता है, क्योंकि और अलग कलर मिल गया तो बहुत ही अच्छा होगा। जो कि हीरो एक्सट्रीम, जो कि मेरे को बहुत अच्छा लगा, आपको भी बहुत अच्छा लगने वाला है। और इसका सस्पेंशन आपको फ्रंट में आपको मिल जाएगा 37 mm का टेलीस्कोपिक फोर्क मिल जाता है। और रेयर में आपको 7 स्टेप एडजस्टेबल मोनोशॉक आपको मिल जाता है। रेयर में आपको सस्पेंशन भी बहुत ही अच्छा है, 17 इंच का एलॉय व्हील मिल जाता है आपको। इसमें आपको रेडियल टायर आपको मिल जाता है 130 mm का, जो कि बहुत ही अच्छा बाइक है। ओवरऑल इस बाइक का बहुत ही नाइस बाइक है, जो कि स्पोर्टी लुक में आता है, जो कि दिखने में बहुत ही अच्छा है, जो कि बहुत ही अच्छा लगने वाला है 160 सीसी के साथ। मार्च तक आपको मिल जाएगा। अभी तक इसका प्राइस लीक नहीं हुआ, जो कि लीक हो जाएगा तो हम बता देंगे। इस बाइक पर इतना ही था दोस्तों। वीडियो को देखने के लिए थैंक यू। वीडियो चले तो लाइक भी कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। टेक